मित्रों, दमा, अस्थमा, हर बदलते हुए मौसम में खांसी, जुकाम या खांसी मिट नहीं रही। आने वाले समय में ये बीमारियां आपको बहुत बड़ी नुकसानदायक हो सकती है। इन बीमारियों के लिए आयुर्वेदिक उत्पाद आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करके अपने घर बैठे ही आप आयुर्वेदिक उत्पाद मंगा सकते हैं और इन बीमारियों को ख़त्म कर सकते हैं। इन बीमारियों से जो आपके फेफड़े कमज़ोर हो चुके हैं उन फेफड़ों को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप अपने लिए आयुर्वेदिक उत्पाद मंगाएं और आयुर्वेदिक उत्पाद से इन बीमारियों को ख़त्म करें। थैंक यू, धन्यवाद।